दिल्ली दे अंदर चल रहे इस किसान अंदोलन दे नाल जुड़े हुए मेरे सारे ही सत्कारयोग किसान मजदूर दुकानदार ते सारे ही देश विदेशों दे विच बैठे किसान मित्रों वीरों अंदोलन वाहिगुरु दे हुक्म नाल मुड़ दुबारा चढ़दियां कला दे विच है। बहुत वधिया सानूं इत्थे मतलब साडे किसानां वल्लों समर्थन मिल रहा है। हरियाणे तो बहुत वधिया सहयोग साडे हरियाणे वाले वीर ने यूपी दे वीर ने फिर दुबारा मुड़ दुबारा आके मोर्चियां नूं संभाल के मोहरी रोल अदा करदे होए उन्होंने आके मोर्चियां नूं फिर संभाल लिया है। इस वेले मोर्चे फिर मतलब चढ़दी कला च ने। इस गल तो डरदियां सरकार ने मतलब बहुत तरह दियां अजिहियां चालां चलनियां शुरू कीतियां, जिवें कल रेल गड्डी दा इन्होंने मतलब रूट चेंज किया है और कोशिश की है साढ़े किसानों नूं रस्ते दे विच परेशान करन दी। और नाल यह भी घटना वापरी है कि कल जिहड़े साढ़े नौजवान आके नरेला रेलवे स्टेशन ते उतरे ने उन्हां नौजवानों नूं भी मतलब अरैसट करके थाने ले जाण दी कोशिश की। और इत्थे मैं ये कहना चाहूँगा कि जिहड़ियां जदों सरकार अजिहियां गल्लां ते आ जाए तो इहदा मतलब यह हुंदा है कि सरकार घबरा चुकी है, सरकार नूं डर लगन लग पिया इत्थों दे किसानां दे वड्डे इकट्ठां तों। और बहुता लंबा समां नहीं, थोड़े समय दे विच तुसीं देखोगे सरकार ने इहनां इस अंदोलन दे सामने किसानां दीआं मंगां मन्नण दे लई मजबूर होना पैणा है। चढ़दी कला च रहांगे दोस्तों सारा। मैं मतलब मेरे देशां विदेशां दे विच इस अंदोलन नाल जुड़े वीरां नूं मैं इस गल लई धन्नवादी हां जिन्हां ने तुसीं इस अंदोलन नूं मुड़ दुबारा सुरजीत किया है, हम हौसला दिता है तो इस अंदोलन में बढ़ चढ़ के सहयोग दे के चलाने का यतन कर रहे हैं। नाल ही मैं एक ये भी गल कहूँगा कि जेड़े साढ़े किसान बच्चे जां मजदूर बच्चे जेड़े अज जेलों के बंद ने उन्होंने परिवारों को मैं बेनती करूँगा संयुक्त किसान मोर्चे वालों कि किसी भी तरह की मन छोटा करने की लोड़ नहीं है, घबराने की लोड़ नहीं है। ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਬਹਾਦਰੇ ਹੋ ਕੇ ਬਹਾਦਰਾਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹਾਦਰਾਂ ਦੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਨਾਂ ਦਰਜ ਕਰਵਾਇਆ ਹੈ। ਔਰ ਸੰਯੁਕਤ ਮੋਰਚੇ ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਮਤਲਬ ਲੀਗਲ ਆਪਣਾ ਕਾਨੂੰਨੀ ਸਲਾਹਕਾਰਾਂ ਦੀ ਲੋੜ ਪੈਣੀ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਪੈਸਾ ਖਰਚ ਹੋਣਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੇਸ ਮੁਕੱਦਮਿਆਂ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪੈਸਾ ਖਰਚ ਹੋਣਾ ਉਹ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤਾ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਚਿੰਤਾ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਮਿਲਣ ਵਾਸਤੇ ਆਉਣਾ ਹੈ, ਕਈ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿਚਾਰੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਆਰਥਿਕ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਚਿੰਤਾ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੋ, ਤੁਹਾਡੀ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਆਰਥਿਕ ਮਦਦ ਵੀ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ। ਔਰ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ ਇਹ ਕਰੀਏ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਜਿੱਥੋਂ ਵੀ ਕਿਤੋਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਕਿਸੇ ਦੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਸੂਚਨਾ ਨਾ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੋਵੇ, ਪਤਾ ਨਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਬੱਚਾ ਕਿੱਥੇ ਹੈ, ਕੋਈ ਗੁੰਮ ਹੋਇਆ ਹੋਵੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਅਪੀਲ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਸਟੇਜ ਦੇ ਮਗਰ ਸਿੰਘੂ ਬਾਰਡਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਟੇਜ ਦੇ ਮਗਰ ਇੱਕ ਦਫ਼ਤਰ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਉੱਥੇ ਸਾਡੇ ਲੀਗਲ ਐਡਵਾਈਜ਼ਰ ਵੀ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਸਾਡੇ ਕਿਸਾਨ ਨੇਤਾ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉੱਥੇ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਨੋਟ ਕਰਕੇ ਸਾਰੀ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮਤਲਬ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਭਾਲਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਔਰ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਲੀਗਲ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਉਸ ਕਮੇਟੀ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਇਹ ਗੱਲ ਲਾਈ ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਲਾਈ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਭੱਜ ਨੱਸ ਕਰਕੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਪਤਾ ਲਗਾਵੇ ਕਿ ਬੱਚੇ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਨੇ, ਕਿਸ ਹਾਲਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ। ਔਰ ਸਾਡੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚਿਆਂ 'ਤੇ ਕੇਸ ਪਏ ਨੇ, ਨਜਾਇਜ਼ ਪਾਏ ਗਏ ਨੇ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤਿਆਂ ਕੋਈ ਕਸੂਰ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ। ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰਨ ਆਏ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਧਰਨਿਆਂ 'ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਫੜ ਕੇ ਲਿਜਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਫੜ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਨੇ, ਅਗਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਆਪਾਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਸਗੋਂ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕਰ ਰਹੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਮਤਲਬ ਹੁਕਮ ਕੀਤੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਪੀਸਫੁਲੀ ਬੈਠਣ ਤੋਂ ਹਟਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਔਰ ਉੱਥੇ ਆ ਕੇ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗਲਤ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਪਥਰਾਓ ਕੀਤਾ, ਨਾਲ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਆ ਕੇ ਮਤਲਬ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਕੀਤਾ, ਉਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਅਗਰ ਧਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਈਏ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਐਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਥੇ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਔਰ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੂੰ ਤੁਰੰਤ ਮਤਲਬ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨਿਭਾਉਂਦਿਆਂ ਇਹ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਟੈਕਸ਼ਨ ਦੇਣੀ ਬਣਦੀ ਸੀ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਮੁਕੱਦਮੇ ਕਾਰਵਾਈਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਬਣਦੀਆਂ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਹਮਲਾਵਰ ਹੋ ਕੇ ਆਏ ਨੇ।
और उल्टा कर की रही है सरकार कि साढ़े बच्चों जोड़े मतलब दिल्ली के जाते हैं कोई चीज़ लैन जाते हैं किसी तरह का कोई सौदा लैन गए ने या मतलब टिकरी बॉडर तो सिंघू बॉडर वाल आने की कोशिश करते हैं या सिंघू बॉडर तो टिकरी वाल जाने की कोशिश करते हैं उन्होंने मतलब हिरासत लैके उन्होंने हैरान परेशान किया जा रहा है जो बहुत ही घटिया है। मैं कहूँगा कि सरकार की करतूत है ये तो मैं नाल दी नाल जिथे मैं सरकार की निंदा करदा है अजिहियां कार्रवाइयां की तो मैं नाल ये भी गल कहूँगा कि साढ़े नौजवानों भी मैं अपील करूँगा कि थोड़ा जा इस गल तो इत्याद करो। दिल्ली के घूमण वाली गल नहीं रही हालात हुण मतलब कुछ चेंज होए ने तब्दील होए ने इन गलों के अपन बचा भी रखने की लोड़ है तो इत्थे तुसीं सारयां ने इस गल का ध्यान भी रखना है। मैं फिर दोबारा मतलब अपील करूँगा उन्होंने परिवारों जिन्ह के बच्चे गुम होए ने या जेल के जा चुके ने जिन्हों पता लग गया वो उन्होंने मुलाकात करनिया बच्चों दिया भी आ गए साढ़े नाल इत्थे तालमेल करन और जिन्होंने किसी तरह की कोई आर्थिक मदद की लोड़ लगती है जिमें कि तुम्हारे को किसी को किराया नहीं भाड़ा नहीं किसी बच्चे किसी चीज़ की लोड़ है वो भी असी संयुक्त किसान मोर्चे वालों उत्थे मतलब हर तरह की जरूरत उन्होंने मुहैया करवावे इन गलों के उत्ते मतलब मैं सारे वीरां एक दसना चाहता सी नाल एक जिहड़ा साडे किसान दो किसान बच्चे शहीद होए ने उस दिन उन्होंने जिस दिन भोग पैना है उस दिन असी सारे ही बॉर्डर तो साडा ये होएगा कि असी उन्हां दी भी मतलब सोग समागम किया जाएगा उन्हां बच्चों की रूह की शांति दे लई और वह भी आप सारे ने मतलब मिलजुल के उन्होंने बच्चों को श्रद्धांजलि भेट करनी है। साडे बच्चे सी साडे धीआं पुत सी जिहड़े अज साडे विचों विछड़ के चले गए ने उन्हां दा दुख सारी संगत नूं महसूस हो रहा है। आप देख रहे सी उस दिन दे विच कि किसी नूं भी मतलब मेरा ख्याल है चाह पानी स्वाद नहीं लग्या चंगा नहीं लग्या सारयां दा मन मतलब उस वेले डिग्गिया होया सी तो उस करके उन्हां बच्चों नूं अज श्रद्धांजलि भेट करनी उन्हां दा सोग समागम करना साडा सारयां दी जिम्मेवारी बनती और फर्ज बनता है। आपां उन्हां दे भोग दे समें दे उत्ते इत्थे सारयां ने इन्हां बार्डरां दे उत्ते ये भी करना है। सो इन्ने क साडा मतलब जिहड़ा इहदा प्रोग्राम सीगा इक सानूं इह मैं दस दिआं कि फिर दोबारा ध्यान च लिया दें कि ये साड़ी कमेटी लीगल टीम बन चुकी है उस लीगल टीम दे नाल संपर्क दे विच आके तुसी साडे कोल नाल मतलब तालमेल चाहो ताकि आप अपने बच्चों की पड़ताल कर सके क्योंकि कुछ गल्लां इह जिहियां हुंदियां ने जिवें बच्चे साडे जिहड़े तां जथेबंदियां दे नाल जुड़े आ उन्हां नाल तां पड़ताल बहुत छेती ते सौखी हो जाती है। जिहड़े बच्चे बेचारे मतलब जथेबंदियां नाल जुड़े नहीं सी सिर्फ इस घोल नाल जुड़ के आए सी उन्हां बच्चों वास्ते थोड़ी जी मुश्किल आ रही है उन्हां दे कोई एड्रैस नहीं पता लग रहा जां उन्हां दी इह नहीं पता लग रहा भी वह कित्थे ने। जे भी किसी नूं भी पिंडां दे विच हरियाणे दे विच यूपी दे विच मध्य प्रदेश या इधर अपना राजस्थान या किसी भी स्टेट तो कोई भी होवे जिहड़ा बच्चा इस अंदोलन दे विच नहीं हजे घर पहुँचा कोई उहदी तसल्ली नहीं लग हो रही उहदा पता नहीं लग रहा वह साढ़े नाल जरूर तालमेल करे ताकि असी साडी जिहड़ी टीम है उहदी ड्यूटी इस काम के उत्ते लाई हुई है कि वह सारे दे सारे साडे दिल्ली दे विचों वख वख थाणियां दे विचों जेलां दे विचों उन्हां साडे बच्चों की पड़ताल कर सके ताकि असी अपने बच्चों तक पहुँच सकीए। मैं फिर लास्ट के उत्ते कहूँगा प्यारे दोस्तों हौसला रखो हौसला नहीं छड़ना लड़ाई जित्तांगे लड़ाई जित वल वध रही है। सरकार घबरा चुकी है घबराहट दीआं निशानियां हुंदीआं ने जदों सरकार अजिहियां करतूतां दे उत्तरे कि लोकां दे जिहड़े कट्ठ हो रहे ने इधर नूं जदों जनता आउणी शुरू हुंदी है उस वेले रेलां दे रूट बदल देने रेलां बंद कर देणियां ये एक तरह की घबराहट की निशानी है। पर सरकार लख यतन कर ले इस अंदोलन दे विच किसानां दी आमद रुकेगी नहीं। पिछले दिनों दे विच तुसीं देखिआ कि रातों रात लोकां ने पैदल चल के आके लोगों ने अपने साधना से चल के आके दिल्ली के मोर्चों किमें मजबूत किया और इन लोगों को कि उस वेले कोई ट्रेना सी जां बसा मिली अपने आपके साधना से आए थे और पहला भी लोगों ने मोर्चा आके जिहड़ा संभालिया है वो अपने अपने साधना से आके संभालिया सरकार की ट्रेन की कोई उम्मीद नहीं सानू करन दी लोड़ और ना ही सरकार की ट्राली की उम्मीद अपने ट्रेना की उम्मीद नाल ये मोर्चे जिते जा सकते हैं मोर्चे आप जित के चलांगे वाहिगुरु कृपा करे। जे जे ठीक है जी मतलब इस घटना के नाल सट लगी सी हुण साडे दिमाग दे विच तां है गल कि मतलब ध्यान साडा उधरले पासे अपना मंगां लई घट ते बच्चों वल ज़्यादा हो गया इन्हां गल्लां जरूर मतलब उलझा बनदे ने दिमाग दे उत्ते पर कोई गल नहीं रल मिल के आपां सारे इस सारी दी सारी मतलब समस्या दे विच उभरांगे तकड़े होकर निकलांगे और लड़ाई जित के जावांगे। धन्यवाद जी।